तो हर हर महादेव सभी को श्री शिवाय नमस्ते। तो ये जो पार्सल मंगा रखा था इसके ना मैं रिटर्न करूँ जल्दी जल्दी इसकी एक क्लिप बना ली। तो मैं आपसे भी नहीं दिखाऊंगी किस तरह कनेक्ट हो है, किस तरह चालू हो और किस तरह नहीं आऊँगी। छोटी सी वीडियो बनाऊंगी, आपसे भी ना अच्छी लगे तो वो लोग लाइक शेयर कमेंट कर दो किस प्रकार से चालू और किस प्रकार से ये चार्ज हो है। तो इसके में तो है नहीं, सारे कैड पुट करके रखे हैं बालका में। ये तो इसका चार्जर है और खड़ा गया इसका सामान खड़ा गया, मोबाइल डिलीवरी बॉय लेंदा भी नहीं है। तो चलो दिखाऊंगी किस तरह ये चालू है किस तरह नहीं हुआ है। और देखो एक चालू है इसमें, एक चालू ऑन को नहीं होती, इसलिए ये मैं रिटर्न करूँ। देखो एक तो ये तो ऑन होगी, ये देखो, और ये वाली वैसे तो बढ़िया है ये, और ये देखो ये ऑन को नहीं होती। तो इसमें ग्रीन लाइट जब चालू हो रही है नहीं, या कभी रेड हो है कभी हरी हो है, तो या एक जगह हरी हो जाएगी तब या फ़ोन तक कनेक्ट हो जाएगी। तो चलो मैं दिखाऊंगी आप सब ने किस तरह फ़ोन तक कनेक्ट होएगी। तो देखेंगे इसका माइक से ही काम करे है कि नहीं करे। तो एक या OTG इसके साथ आया है, इसी के साथ। तो इसमें ये पूरा कनेक्ट कर देंगे हम इसमें अपने फ़ोन में। पूरा कनेक्ट कर दी और इसमें देखो पूरे से लाइट ऑन होएगी जब ये इस तक कनेक्ट हो जाएगी। देखिए बालते या कभी लाल हो और कभी हरी हो। तो हम अपने फ़ोन में ये अपन या पूरा लगा दिया इसका, देखो। और फिर क्या करेंगे अपने फ़ोन में सेटिंग का ऑप्शन काट लेंगे, जिस तरह के मतलब फ़ोन का सेटिंग का ऑप्शन इसमें साफ सा नहीं आ रहा है। सेटिंग का ऑप्शन करते देखिए जब हमारा फ़ोन चालू हुआ नहीं उतना ही सेटिंग वाला ऑप्शन निकाला और इसमें लिख दिया अपन फ़ोन मेरा हिंदी में, क्योंकि मैंने हिंदी आ, तो हम लिख देंगे इसमें OTG। तो ये आ गया OTG कनेक्शन। तो OTG कनेक्शन देखिए आ गया OTG, देखिए लिख रहे कितने सारे, इसमें OTG तक कनेक्ट कर दो। तो देखो ये भी ग्रीन होगी, बिल्कुल ग्रीन होगी, ये भी फ़ोन तक कनेक्ट होगी। तो ये फ़ोन तक कनेक्ट हो गया हमारे तक। तो देखेंगे चलो इसमें रिकॉर्डिंग करके देखेंगे चल पड़ी देख किस तरह कनेक्ट। और इसमें देख आ रही होगी, देखिए इसमें पहले लाल थी, ये बीच में ग्रीन ग्रीन लाइट होगी, देख दोनों में ग्रीन होगी। तो जिस तरह इसकी आवाज़ रिकॉर्ड करके देखेंगे ना, जिस तरह वीडियो में ये भी रिकॉर्डिंग करांगे तो इस तरह तो इसकी आवाज़ रिकॉर्ड करके देखेंगे। देखो किस प्रकार की आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है इसमें। तो देखो या इस तक कनेक्ट होगी, इसकी आवाज़ रिकॉर्ड होने लग रही इसमें फ़ोन में, गली फ़ोन में रिकॉर्ड होने लग रही, गली इसमें रिकॉर्ड ब्लॉक बनने लग रहा है। तो देखो किस तरह रिकॉर्ड होने लग रही मेरे इसमें, देखो मैं ब्लॉक बनाने लग रही इसमें। और ये देखो इसमें एक में तो आवाज़ आवा है, एक चालू को नहीं, इस कारण तो ना रिटर्न करूँ मैं, मुझे वापस करूँ। फ्लिपकार्ट तो मंगा रखी है मैंने, रिटर्न भी हो जाए, इसके पैसे मिल जाए। तो ये भी इसमें रिटर्न करके मैं इसके पैसे ले लेंगे। ये मेरा K9 की है, देखो K9 ये 2 माइक है इसमें, और एक या OTG जो ये कनेक्ट कर रखी है आपने, और एक ये छोटी है, ये आईफोन में भी कनेक्ट हो सका अपना, जिस तरह मतलब आप चाहें जे अपने आईफोन में भी कनेक्ट हो सके। तो चलो अभी इसने रिटर्न ला देंगे, वापस ही दे देंगे उसकी ना। उसमें तो एक चीज़ और दिखाऊंगी मैं, इसका चार्जर देखाऊंगी, चार्जर दिखाऊंगी। चार्जर कड़े से कनेक्ट हो माइक, तो इसका एक तो यूज होगा एक होंदा बन। तो इसने तो बैल का दर्द इसमें, क्योंकि वो आने लग रहा है इसका कराएंगे कि वो डिलीवरी बॉय आने लगेगा। इसमें इसके अंदर ऐसे डाल दिया। और ये इसका चार्जर है, चार्जर बताऊँ कड़ा से लाख का चार्ज हो इसमें
चार्जर कड़े से लागेगा इसके में, तो इन्हें तो बंद कर दें इतने थोड़ी देर खातर चार्ज। ये उसकी आवाज़ भी सुनाऊंगी आपने, जो वो आवाज़ रिकॉर्ड करी थी सही हुआ क्या। तो यह इसमें पूरा चार्ज लगेगा, इसमें चार्जर लगेगा और ये चार्जर उसमें डॉक्टर में लगा दो अपना, तो फिर ये चार्ज हो जाएगा। इस तरीके चार्ज हुआ है। तो ये भी इसमें मैं रिटर्न करूँगी। आप सभी ने छोटा सा किस्सा लग गया, तो वही भी मैं रिटर्न ला देंगे वापसी, मतलब दे देंगे उसकी। फिर इसके अंदर गाल का दर दें। तो आप सब ने छोटी सी चीज़ किसी लगी अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दिए। और बाकी वैसे देखने में तो अच्छी है, बाकी आप सब कमेंट कर सकते हैं। तो चलो इसका रख दिया। और इसमें इसके वहाँ गाल का दर दें, देखो जैसे आया था वैसे का वैसा। ये इसकी वजह से नीचे फैल गई, इसमें से रख दें। मेरा ऊपर काम भी रहा है ज़्यादा, तो इस प्रकार से इसको इस मेनू की निकाल दें। इसमें निकालना अपने फ़ोन में था, ये देखो ये निकाल ली और इसको ऐसे करके ये ऐसे तो ये हमारे इसके से डाल दो और इसमें वापस कर दो। ये होगा नन्नू के नू पकड़ा देंगे। तो आप सभी ने छोटा सा इसका वीडियो ब्लॉग कैसा लगे लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दियो। और देखो मैं सुनाऊंगी आपने जो सी आवाज़ इसमें रिकॉर्ड करी है वीडियो में, तो देखो इस प्रकार की आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है इसमें। तो देखो यार तो बड़ी होगी इसकी आवाज़ रिकॉर्ड होना फोन में गली फोन में रिकॉर्ड होने लग रही गली इसमें रिकॉर्ड ब्लॉक बनने लग रहा है। तो देखो किस तरह रिकॉर्ड होने लग रही मेरे उसमें, देखो मैं ब्लॉक बनाने लग रही। और ये देखो एक में तो आ जाएगा, एक कर लो इस कारण देना रिटर्न करूँ, मतलब वापस करूँ। फ्लिपकार्ट से मंगा रही थी मैंने, रिटर्न भी हो जाए। एक में आवाज आवे एक में को नहीं आती। तो आप सभी ने किसा लगा छोटा सा ब्लॉग लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दियो। तो हर हर महादेव सभी को जय शंकर भगवान की, जय पार्वती माता की। मिलते अगले नवे ब्लॉग।